एक घना हरा भरा जंगल था जहां तरह तरह के जानवर रहते थे। पेड़ों पर बंदर उछलते कूदते, जमीन पर हिरन कूदते भागते और नदी के पास का इलाका सबसे शांत माना जाता था। इसी जंगल में रहता था एक विशाल हाथी जिसका नाम था गजाधर। और उसी जंगल के कोने में रहती थीं छोटी छोटी पर मेहनती चींटियां जिनकी नेता थी चीनी। हाथी जंगल में चलता है, पेड़ हिलते हैं, छोटे जानवर डरकर भागते हैं। हाथी गर्व से, हा हा हा, इस जंगल में अगर कोई राजा है तो वो मैं हूं, गजाधर। मेरे जितनी ताकत किसमें है? आवाज तेज करते हुए, कोई मुझे रोक नहीं सकता, कोई नहीं। बंदर, अरे भाई, हाथी तो आज फिर बड़े घमंड में है। हिरन, हाँ, उसकी इस आदत से सब परेशान है। नरेटर, हाथी का घमंड इतना बढ़ गया था कि वो चलते चलते चींटियों के घरों पर पैर रख देता। चींटियां कितना भी समझाती पर वो ना मानता। दूसरे कोने में चींटियां कुछ बनाने में लगी है। चीनी चींटियों की नेता, बहनों आज फिर हमारे घर टूट गए हैं, कब तक चलेगा? चींटी 2, हर बार हम बनाते हैं और हाथी महाशय उसे रौंद देते हैं। चींटी 3, गुस्से में, हमें कुछ करना होगा। चीनी शांत लेकिन दृढ़ आवाज में, सही कहा, बड़ा होना ताकत नहीं, समझदारी ताकत है। हमें उसे सबक सिखाना ही होगा। हाथी पानी पीने जाता है। रास्ते में चींटियों का छोटा सा घर दिखता है। हाथी, हो ये छोटे छोटे घर मेरे सामने क्या चीज है? जानबूझकर पैर रखकर घर तोड़ देता है। चींटियां चिल्लाती है, अरे हमारा घर। हाथी हंसते हुए, बच जा सको तो बच लेना। नैरेटर, चींटियों ने यह सब देखा और अब उन्होंने तय कर लिया था कि वे हाथी को उसके घमंड का स्वाद चखाएंगी। चीनी, हम सब मिलकर इसे रोक सकते हैं। अकेली ये चींटी कुछ नहीं कर सकती, पर हम सब मिलकर बहुत कुछ कर सकते हैं। चींटी 2, लेकिन कैसे? चीनी, हाथी का सबसे कमजोर हिस्सा है उसके कान। हम सब मिलकर उसके कान में घुसेंगे और उसे समझाएंगे कि छोटा होने का मतलब कमजोर होना नहीं है। चेहरे पर गंभीरता, सब चींटियां तैयार होती है। अगली सुबह गजाधर हाथी फिर नदी की तरफ बढ़ा। वही घमंड, वही चाल। धीरे धीरे चींटियां हाथी की ओर बढ़ने लगती हैं। हाथी, आज तो बहुत गर्मी है, जरा कान झुला लूं। तभी चींटियां तेजी से उसके पैर पर चढ़ती हैं। हाथी, अरे ये क्या गुदगुदी हो रही है? चींटियां कान के पास, गजाधर अब तुम्हें समझना होगा। हाथी घबराकर चिल्लाता है, अरे अरे, ये क्या कर रही हो? डर जाता है। चींटी 2, तुमने हमारे घर तोड़े, अब थोड़ी तकलीफ तो झेलो। हाथी रोते हुए, बस करो, मैं गलती मानता हूं, प्लीज बस करो, मैं कभी किसी को परेशान नहीं करूंगा। चींटियां बाहर निकल आती हैं। हाथी शांत बैठा है। चीनी, याद रखना